मेरा नेता मेरी सरकार कार्यक्रम में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आशिकीन कुरैशी और आप देख रहे हैं जीपीएन 7 न्यूज। आज जीपीएन 7 न्यूज चैनल की टीम पहुंची है जनपद अमरोहा की विधानसभा हसनपुर विधानसभा में। यहां पर हमारे साथ मौजूद है यहां की आवाम, यहां की जनता। यहां पर किस पार्टी का माहौल है आपको बता दें कि यहां से सबसे पहले बता दें, यहां से वर्तमान में हसनपुर से जो विधायक हैं, भारतीय जनता पार्टी के सीटेड विधायक हैं महेंद्र खड़गवंशी जी, और 2017 में जो चुनाव हुआ था उसमें रनर अप रहे थे यहां से जब सपा की सरकार थी। पूर्व कैबिनेट मंत्री रहे हैं यहां से हसनपुर विधानसभा से कमाल अख्तर साहब, वह सेकंड रनर अप रहे थे और बसपा का प्रत्याशी अपने तीसरे नंबर पर रहा था। आज हसनपुर में यहाँ की आवाम हमारे साथ है, यहाँ की जनता जनार्दन हमारे साथ है, जो 2022 के विधानसभा में अपनी सहभागिता सुनिश्चित करेगी, अपनी नई सरकार का गठन करेगी, अपने नए नेता को चुनेगी। जनता की राय में जानेंगे उनका नेता, उनकी सरकार कैसी होनी चाहिए। शुरू करते हैं जी। आपका नाम? मेरा नाम अनीता देवी, समाज सेवी। अनीता देवी जी, कहाँ रहती हैं आप? तरौली। यूपी में चुनावी माहौल है जी। भाजपा सपा या फिर गठबंधन? तो मैं तो भाजपा को दूंगी। अच्छा, भाजपा को क्यों देंगी? भाजपा से बहुत फायदा है। अच्छा, कोई 3 फायदे बताइए भाजपा के। भाजपा ने हमें फ्री राशन दिया, भाजपा ने फ्री राशन दिया हमें। एक सिन्ना तान के अपनी बात कर सकते हैं, औरत की सब इज्जत करी है, सब काम में हमें अच्छा ही अच्छा दिखाई दे रहा है भाजपा में। तो 2 काम हो गए आपके। तीसरा हाँ, तीसरा क्या? तीसरा क्या, हमारी गैस सिलेंडर है, आवास योजना है, सारा कुछ है, फिर हमें फ्री में राशन मिल रहा। और दूसरा हमारा जो है आयुष्मान भारत का भी बना हुआ है। भारतीय जनता पार्टी द्वारा जो योजनाएं संचालित की जा रही हैं उनसे संतुष्ट हैं आप? हाँ, मैं तो जो हूँ भाजपा से ही हूँ बस। भारतीय जनता पार्टी द्वारा जो प्रदेश में योजनाएं चलाई जा रही हैं उनसे यह महिला पूरी तरह से संतुष्ट नजर आ रही हैं। आगे रुख करेंगे, आगे जानेंगे जी। आपका नाम? सतपाल सिंह। सतपाल जी, कहाँ के रहने वाले हैं? दीपुर गाँव का। दीपुर गांव के। हसनपुर विधानसभा में आते आए? हाँ जी। क्या माहौल नजर आ रहा है? यूपी में 2022 में कभी भी घोषणा हो सकती है चुनावों की। क्या योगी जी दोबारा से सीएम बनेंगे? हाँ जी, योगी जी बनेंगे। हाँ, क्यों बनेंगे? दोबारा बनेंगे साहब, काम बढ़िया हो रहा। काम बढ़िया हो रहा। अच्छा, जब अखिलेश की सरकार थी, सपा की सरकार थी, तब अच्छा नहीं होता था? नहीं। क्यों? ऐसा हम तो पढ़े नहीं है। क्या बुरा होता था? साहब इसमें फायदा है। अच्छा, चलिए, भाजपा सरकार में लाभ बता रहे हैं, भाजपा सरकार में फायदा बता रहे हैं। हाँ। हमारे साथ मौजूद है, बता दूं मैं आपको, हसनपुर नगर पालिका परिषद के पूर्व चेयरमैन राकेश बंसल कालू जी हमारे साथ मौजूद है। जानेंगे, उनकी तरफ रुख करेंगे क्या माहौल है क्षेत्र में। कालू जी, चुनावी समर शुरू हो चुका है, शंखनाद फूंक चुका है, राजनीतिक दल चुनावी मैदान में आ चुके हैं, क्या माहौल आपको लग रहा है? माहौल भगवा है। भाजपा भारतीय जनता पार्टी की पुनः सरकार बनने जा रही है। पूरा सरकार कैसे बनाएंगे आप लोग, क्योंकि अब एक तरफ गठबंधन है और एक तरफ योगी की फौज है। देखिए, जहां तक गठबंधन का सवाल है, 2019 में समाजवादी का और बसपा का इससे बड़ा गठबंधन आज की तारीख में नहीं है। सपा और बसपा का गठबंधन हो जाने के बाद उत्तर प्रदेश में भाजपा को प्रचंड बहुमत मिला लोकसभा में। 63 सीटें भाजपा ने जीती और इससे बड़ा कोई गठबंधन हो नहीं सकता। और ये गठबंधन नहीं, ठगबंधन है। आम जनता सब जानती है गठबंधन कैसा गठबंधन है। चलिए, अखिलेश और जयंत चौधरी के गठबंधन को ठगबंधन करार यहाँ पर दिया जा रहा है। आगे बात करेंगे। दूसरा सवाल मेरा आपसे, क्योंकि पूर्ण बहुमत की सरकारों का दौर है। 2007 में बसपा की सरकार बनी, पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। 2012 में सपा की सरकार बनी, पूर्ण बहुमत की सरकार बनी। और अब जब सपा और बसपा के चोली दामन के साथ से जब लोग त्रस्त हो गए, तो भाजपा को प्रदेश की जनता ने विकल्प के रूप में चुना, अपना पूर्ण बहुमत दिया, और बहुमत ऐसा दिया कि प्रचंड बहुमत के साथ आपकी पार्टी सरकार में आई। अब ये बताइए, 2022 में चुनावी समर है, क्या प्रचंड बहुमत वही सीटें दोबारा से आप लेकर आएंगे? 212 भारतीय जनता पार्टी की अपने दम पर सीटें थी, कुल 325 थी। और मेरा मानना यह है, क्योंकि पिछले 5 सालों में बहुमत के लिए 202 या 203 सीटें आवश्यकता है यूपी में, कितनी सीटें लेकर आएंगे बहुमत से ज्यादा? मैं आपको भी बात बता रहा हूँ। 2017 में 325 सीटें जो हमारा और हमारी पार्टी के जो गठबंधन था उनकी थी, 312 सीटें हमारी थी। अब की बार
हमें किसी गठबंधन के जो हमारे साथी लोग हैं वो हमारे साथ हैं, उनकी सीटें अलग होंगी। हम 325 सीटें अपने दम पर जीत के आएंगे। अच्छा, ये बताइए जो गठबंधन करा जा रहा है, क्योंकि अखिलेश अपने आपको क्योंकि भाजपा की सीधी टक्कर सपा से हो रही है यहाँ पर, क्योंकि दोनों गठबंधन कर रहे हैं सभी पार्टियां, क्या गठबंधन इसीलिए कर रहे हैं कि भाजपा का कहीं ना कहीं खौफ है, उन्हें कमजोर है वह कमजोरी इस बात की है, सबसे बड़ा गठबंधन 2019 में वो कर चुके, करके देख चुके। समाजवादी और बसपा का जो गठबंधन था, इससे बड़ा कोई गठबंधन उत्तर प्रदेश के अंदर नहीं हो सकता। अब की बार दोनों दल अलग हैं, इसलिए हमारा मानना यह है कि हम 325 से भी ज्यादा सीटें जीत कर आएंगे। अच्छा, बसपा को क्यों इग्नोर कर रहे हैं आप? बसपा को इग्नोर नहीं कर रहा है, मैंने गठबंधन की बात, जब आप गठबंधन की बात कर रहे हैं, बसपा अलग लड़ रही है, समाजवादी अलग है। अच्छा, यह बताइए गठबंधन को कितनी सीटें देते हैं आप, आपके अनुमान से? गठबंधन 325 के बाद में जो बचेंगी इनमें सब में बटेंगी। चलिए, 325 सीटों का दावा भारतीय जनता पार्टी का इस बार 2022 में यहाँ के पूर्व चेयरमैन रमेश कालू बंसल जी कर रहे हैं। आगे रुख करेंगे, आपसे जानना चाहूंगा, हसनपुर विधानसभा क्षेत्र में हमारी टीम यहाँ मौजूद है, क्या क्षेत्रीय मुद्दे रहने वाले हैं इस बार? किन मुद्दों पर इस बार यहाँ की आवाम वोट करेगी, या मुद्दों पर वोट करेगी या फिर जातिवाद में बह करके वोट करेगी? मुद्दे क्या है, क्षेत्र के अंदर जो आज पहले सपा की गवर्नमेंट थी, क्षेत्र के अंदर गुंडा राज था। आज हमारे क्षेत्र के अंदर आदमी खुशहाल घूमता है, ना किसी की बहन बेटी को खतरा है। खुलेआम रात को 11 बजे 12 बजे 2 बजे 3 बजे घूमती हैं। पहले जो था उसको डर लगता था, महिलाएं जो है, बच्चियां जो थी ट्यूशन पढ़ने नहीं जाती थी, आज उनका खौफ खत्म है, आज वो बेखौफ हो गए ट्यूशन पढ़ने जाती हैं। अच्छा, आप भारतीय जनता पार्टी की सरकार में आप बता रहे हैं कि राम राज चल रहा है, खुशहाल हैं, कोई 4 काम अच्छे बताएं अपने हसनपुर विधानसभा क्षेत्र में जो यहाँ के विधायक महेंद्र खड़गवंशी द्वारा कराए गए हैं। विकास तो किया गया है क्षेत्र के अंदर, जो भी काम करा गया है, चाहे सड़कों का निर्माण हो, चाहे अन्य और कोई निर्माण हो, बहुत सारे काम करे गए हैं। क्षेत्र में विकास तो हुआ है। हमारे देश के अंदर भाजपा सरकार चल रही है। जिस समय पूरा देश कोविड को झेल रहा था, उस समय हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने राशन देने का काम किया था। पूरी दुनिया के अंदर कोई देश ऐसा नहीं था जो राशन दे रहा हो। हमारे देश के अंदर माननीय प्रधानमंत्री जी ने वैक्सीन लगाने का काम किया है। पूरी दुनिया के अंदर वैक्सीन जो लगी थी, चाहे 2200 रुपये में लगी, चाहे 2600 रुपये में लगी, 2800 रुपये में लगी है, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने फ्री में वैक्सीन लगाने का काम करा। एक बड़ा काम है देश के अंदर। मैंने आपसे 4 काम पूछे हैं भाजपा विधायक के, वो बताइए। भाजपा विधायक के काम, विकास के कार्य जितने भी हुए वो हुए। 4 बताइए, कोई 4 काम मुझे बताइए। 4 सड़कें विकास हुआ है, योजनाएं हुई हैं, सिलेंडर वितरण, सारी चीजें उन्होंने अपनी उससे दिए हैं, आधार पर वो कर रहे हैं। हसनपुर विधानसभा क्षेत्र की मैं बात कर रहा हूँ, हमारी टीम इस वक्त हसनपुर विधानसभा क्षेत्र में, कोई 4 काम गिनाए उनके? जी, सड़कों का जाल बिछाया गया है, बिजली व्यवस्था सही करी गई है। तीसरी जो राशन वगैरह जो वो थे, राशन कार्ड वगैरह का, तो उनका भी सही किया गया है। और वैक्सीन वगैरह सही तरीके से लगाई, जो कोरोना में वो थे उनको सही तरीके से। मतलब महेंद्र खड़गवंशी के जो 5 साल का कार्यकाल पूरा होने वाला है, संतुष्ट नजर आते हैं उनके कार्यकाल से? बिल्कुल बिल्कुल साहब, संतुष्ट हैं, उनके कार्यकाल से संतुष्ट हैं। आपको बता दें कि वर्तमान में हसनपुर विधानसभा क्षेत्र से महेंद्र खड़गवंशी जी यहाँ से विधायक हैं और उनके कार्यकाल से यहाँ की आवाम, यहाँ के लोग संतुष्ट नजर आ रहे हैं। आगे रुख करेंगे, यहाँ पर हमारे साथ मौजूद हैं बहुजन समाज पार्टी के सिपाही यहाँ पर मौजूद हैं, उनसे बात करेंगे, क्योंकि ऐसे में जब मोदी और योगी की दोबारा से लहर चल रही है, ऐसे में वो दोबारा सत्ता में कैसे लौटेंगे? जी, बहुजन समाज पार्टी, क्या आप अब इतने मजबूत हो गए कि अपने दम पर चुनाव मैदान में उतर रहे हैं? बहुजन समाज पार्टी ना पहले कमजोर थी, ना आज कमजोर है। निश्चित रूप से बहुजन समाज पार्टी का गठबंधन इस देश की, इस प्रदेश की जनता के साथ है। हम पहले भाईचारे के आधार पर हमने सरकार चलाई है। हम हसनपुर विधानसभा हम पहले भी जीते हैं और निश्चित रूप से हम भाईचारे के आधार पर हसनपुर विधानसभा अब भी जीतने वाले हैं। जितना विकास कार्य है बहुजन समाज पार्टी ने हसनपुर विधानसभा क्षेत्र में करा था, इतना कोई पार्टी नहीं कर पाई। बल्कि हम जो बसपा ने कार्य करे थे, उन कार्यों पर सपा की सरकार ने, भाजपा की सरकार ने नाम बदल कर उनकी योजनाओं के नाम चेंज कर दिए। आज काशीराम कॉलोनी इस हसनपुर के विधानसभा के अंदर इतनी बनी हुई है, ना तो सपा सरकार उनको वितरित कर पाई गरीबों के लिए, ना भाजपा सरकार कर पाई, क्योंकि ये दोनों दल दलित विरोधी हैं, गरीब विरोधी हैं। ये कभी भी जनता का साथ नहीं दे सकते। इसलिए आज इस देश की, प्रदेश की जनता बहुजन समाज पार्टी की नेता को याद कर रही है। बसपा के राजनीतिक पृष्ठभूमि की बात करें, बसपा के इतिहास की अगर बात करें, तो अब जितने भी चुनाव हुए हैं, त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव हो, विधानसभा का चुनाव हो, आपका जनाधार लगातार गिरता जा रहा है। और सबसे बड़ा जो आरोप आपकी पार्टी पर लग रहा है, कोई भी शीर्ष नेता हो, जब आपकी पार्टी से वो छोड़ता है या निकलता है, तो एक ही आरोप लगाता है कि आपकी पार्टी अपना जो टिकट है वो बेचती है। पेटी जिसकी भारी होती है उसी को टिकट दिया जाता है।
और शायद यही कारण है कि आपका जनाधार लगातार गिरता जा रहा है। क्या कहेंगे इस बारे में? जो लोग व्यक्तिगत हित में अपना हित साधने के लिए, केवल अपना घर चलाने के लिए, अपने आप को मजबूत करने के लिए करते हैं, वो लोग ऐसा आरोप लगाते हैं। बहुजन समाज पार्टी निश्चित रूप से गरीबों की पार्टी है, गरीबों को टिकट देती है, सर समाज के लोगों को टिकट देती है, कोई पैसा नहीं लेती है। जब कुछ नहीं मिलता है दल में जाने के बाद तो पैसे का आरोप लगाते हैं, इससे पहले कोई आरोप नहीं लगाता। अगर आपकी पार्टी सर्व समाज की पार्टी है तो फिर सत्ता में क्यों नहीं आई आपकी पार्टी? 2007 के बाद आपको बहुमत ही नहीं मिला। 2012 में सपा की सरकार आई, 2017 में भाजपा की सरकार आई। देखिए मैं बता दूं, सबसे पहले 2007 में काफ़ी गैप के बाद 2007 में बहुजन समाज पार्टी की नेता ने इस प्रदेश के अंदर पूर्ण बहुमत की सरकार बनाई थी। उसके बाद दूसरी सरकारें बनी हैं। ये चलन बसपा ने सिखाया, बसपा के बाद ही दूसरी सरकारों के पूर्ण बहुमत की सरकार बनी है। ऐसा नहीं है कि बसपा कमजोर हो गई है। बसपा निश्चित के साथ 22 से 23% वोट इंटैक्ट है। वो इतनी कठोर लहर में भी बसपा के साथ मजबूती के साथ खड़ा रहा। और निश्चित रूप से अब सर समाज के लोग बसपा की सरकार को याद कर रहे हैं, क्योंकि दोनों दलों की सरकारों को यहाँ देख चुके हैं। अब ये सरकारें फेल हो चुकी हैं, केवल कोई घोषणाएं कर रहे हैं, जनता के साथ बीच में कोई घोषणा नहीं पहुंच रही। ये बताइए, 403 विधानसभा हैं यूपी में हमारी, 203 सीटें चाहिए पूर्ण बहुमत की सरकार बनाने के लिए। ऐसे में भारतीय जनता पार्टी कर रही है 350 का दावा। अब आप बताइए, बसपा क्योंकि प्रदेश में जनाधार गिरता जा रहा है, तीसरे नंबर की पार्टी कही जा रही है प्रदेश में बहुजन समाज पार्टी। अब ऐसे में क्या मानते हैं आप, जो 203 का जो आंकड़ा है, क्या वो छू पाएगी बसपा? बसपा निश्चित रूप से पूर्ण बहुमत की सरकार बनाएगी। गठबंधन कमजोर लोग करते हैं, हम अब गठबंधन नहीं कर रहे। हमारा गठबंधन इस देश की जनता के साथ है, इस प्रदेश की जनता के साथ है। निश्चित रूप से हम सरकार बनाएंगे, और हम लोगों ने पहले भी हमने सरकार बनाई है, अब भी सरकार बनाएंगे। जनता अब बहन कुमारी मायावती जी के शासन प्रशासन को याद कर रही है। जो सुनवाई अधिकारियों में, कर्मचारियों में बसपा की सरकार में होती थी, वो किसी सरकार में नहीं हुई। आज पुलिस का बोलबाला है, भाजपा के लोग खुद त्रस्त है पुलिस से, उनकी नहीं सुनती है। लेकिन बसपा की सरकार में गरीब की सुनती थी पुलिस भी, अधिकारी भी गरीब की सुनता था और मौके पर मिलता था ऑफिस में। चुनावी शंखनाद हो चुका है यूपी में, बसपा किन मुद्दों को लेकर उतर रही है? बसपा शिक्षा, स्वास्थ्य, रोजगार के मुद्दों को लेकर उतरेगी निश्चित रूप से, और इसको जनता याद भी कर रही है। वर्तमान अगर क्षेत्रीय मुद्दों की बात करें, हम इस वक्त हमारी टीम दिल्ली से आई हुई है और हसनपुर विधानसभा क्षेत्र में हम लोग मौजूद हैं इस वक्त। क्षेत्रीय आपकी पार्टी ने अपना कैंडिडेट यहाँ से घोषित कर दिया, किन मुद्दों को लेकर चुनाव मैदान में उतरेगी आपकी पार्टी? हसनपुर विधानसभा क्षेत्र का 2007 के बाद यहाँ गंगेश्वरी विधानसभा हसनपुर में जुड़ी है। हसनपुर विधानसभा का जो क्षेत्र हसनपुर पहले गदरौरा लगता था, इसमें वो कट गया है। अब गंगेश्वरी विधानसभा इसमें जुड़ गई है, गंगेश्वरी की सीट। यहाँ से अभी बसपा का विधायक नहीं जीता है, इस बार निश्चित रूप से बसपा का विधायक जीतेगा। और इस क्षेत्र में जो किसी भी विधायक ने, कोई भी रहे, चाहे सपा के रहे हो, चाहे भाजपा के वर्तमान विधायक हैं, उन्होंने केवल अपना घर भरा है, समाज का कोई काम नहीं किया है, जनता का कोई काम नहीं किया है। जनता में बसपा काम करेगी। जब अब तक बसपा यहाँ से नहीं जीत सकी तो अब कैसे जीतेगी? निश्चित रूप से जीतेगी। सर समाज के लोगों का समर्थन बसपा को मिल रहा है, और काफी आप देख रहे हैं, हम लोगों ने अभी रोड शो किया, उसमें भी काफी भीड़ सर समाज के लोग साथ में रहे। बसपा समर्थित ये सिपाही हैं और बात कर रहे हैं कि सर्व समाज इनकी पार्टी से जुड़ रहा है। आगे रुख करेंगे, एक युवा अपनी बात रखना चाहते हैं। यूपी में चुनावी शंखनाद शुरू हो चुका है, क्या इस बार जात पात पर वोट करेंगे या फिर जनहित के मुद्दों पर वोट करेंगे? मैं एक शेर के साथ इस डिबेट में मैं अपनी राय रखना चाहूँगा कि जलते घर को देखने वालों, फूस का छप्पर आपका है, आग के पीछे तेज हवा है, आगे मुकद्दर आपका है। उसके कत्ल पर मैं भी चुप था, मेरा नंबर अब आया, और मेरे कत्ल पर आप भी चुप हो, अगला नंबर आपका है। रही बात, भाजपा वाले कह रहे हैं कि हम सरकार बनाएंगे, जनता त्रस्त है, राशन और भाषण पे यहाँ की जनता जिंदा है। इतने लाचार, इतने बेबस पूर्ववर्ती सरकारों में हम कभी नहीं रहे। आज देश का युवा, नौजवान, पढ़ा लिखा हर व्यक्ति प्रोटेस्ट कर रहा है अपने हकों के लिए, अपनी नौकरियों के लिए। आपका नाम जानना चाहूंगा, नाम क्या है आपका? मेरा नाम डॉक्टर सोहन सिंह। डॉक्टर सोहन सिंह? सोहन सिंह जी, कहाँ से हैं आप? जी मैं हसनपुर से हूँ। अच्छा, हसनपुर विधानसभा से बिलोंग करते हैं आप। तो ये बताइए, आपने कहा कि भाजपा सरकार में शोषण हो रहा है, युवाओं को रोजगार नहीं मिल रहा है। अब ये बताइए, जब सपा की सरकार थी, बसपा की सरकार थी, तब रोजगार मिल रहा था क्या? तब संतुष्ट थे? सरकार, इस सरकार से निकम्मी सरकार आज तक कोई नहीं हुई। देश के भविष्य का बेड़ा गर्क कर दिया। जो भावी नौजवान हैं, युवा हैं, उन लोगों के उन्हें पता भी नहीं है कि उन्हें मानसिक रूप से गुलाम बनाया जा रहा है। राशन के दम पर उन्हें अपाहिज, दिमागी रूप से विकलांग बनाया जा रहा है। आगे रुख करेंगे, भाजपा के शासन से ये युवा बहुत ज्यादा पीड़ित नजर आ रहे हैं। डिबेट को आगे बढ़ाते हैं।
पहले मैं आपको अपनी देश की जनता को परिचित करा दूं। ये जो पोर्शन आप देख रहे हैं इस साइड, हमारे लेफ्ट साइड में, ये भाजपा समर्थित लोग हैं, ठीक है। और हमारे सामने जो बिल्कुल हमारा कैमरा इनको केंद्रित कर रहा है, ये बसपा समर्थित है, बसपा के सिपाही हैं। और मेरे राइट साइड अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर गठबंधन कह लीजिए या फिर सपा के फौज कह लीजिए, यहाँ मौजूद है। आपने सुनी भाजपा की बात, आपने सुनी बसपा की बात, अब बात करेंगे गठबंधन की। आपको बताएं, यूपी में जो चुनावी माहौल है उसमें जो निचोड़ निकल कर आ रहा है, जो राजनीतिक पंडित दावा कर रहे हैं कि यूपी में गठबंधन और भाजपा की सीधे तौर पर टक्कर देखी जा रही है। अब इसमें गठबंधन कितनी सीटें लेकर आएगा, क्या सरकार पूर्ण बहुमत की बनेगी या फिर गठबंधन के साथ सरकार का गठन होगा, यह तो भविष्य के गर्भ में छिपा है। बहरहाल समाजवादी पार्टी के सिपाही हमारे साथ मौजूद हैं, गठबंधन के सिपाही हमारे साथ मौजूद हैं, बात करेंगे इस ओर, जानते हैं उनकी राय में क्या। जी, 2022 का चुनावी शंखनाद फूंक चुका है, किन मुद्दों पर इस बार वोट करने वाले हैं? जनता मौजूदा सरकार से, चाहे केंद्र की हो या उत्तर प्रदेश की हो, त्रस्त है, परेशान है। हिंदुस्तान के देश के इतिहास में शायद इतने झूठे प्रधानमंत्री कोई नहीं आए होंगे जितने आज हिंदुस्तान के कुर्सी पे बैठे हुए हैं। वो सर्वप्रथम बेईमान और झूठे प्रधानमंत्री हैं। शुरू करते हैं दिन से और शाम तक, बेरोजगारी का कोई हिसाब नहीं है उनके पास। इनकम टैक्स के उनके सरकारी एजेंसियों का जितना दुरुपयोग बैठी हुई उत्तर प्रदेश की और भाजपा की केंद्र की सरकार समाजवादियों के साथ उत्तर प्रदेश में कर रही है, शायद दूसरी कोई सरकार ने ना किया, ना कभी किसने किया है। उत्तर प्रदेश में जहाँ तक 2022 का चुनाव का सवाल है, समाजवादी पार्टी की सरकार पूर्ण बहुमत से अखिलेश यादव जी के नेतृत्व में बनेगी, बिल्कुल बनेगी। 2022 में बाइसिकल बिल्कुल उत्तर प्रदेश में साइकिल की सरकार बनेगी। आपका नाम जानना चाहूँगा। मेरा रविशंकर शर्मा। कहाँ के रहने वाले हैं? हसनपुर का रहने वाला। हसनपुर विधानसभा के रहने वाले, बसपा समर्थित मुझे आप लग रहे हैं, क्योंकि ये पोर्शन बसपा का है, गठबंधन का है। आपने बात कही कि लोग परेशान हैं भाजपा सरकार में। सपा सरकार में जब आपकी पूर्ण बहुमत की सरकार बनी थी, क्या तब राम राज्य था, तब अपराध नहीं था? सबसे ज़्यादा ज़मीनों पर कब्जे सपा की सरकार में हुए, सबसे ज़्यादा कब्रिस्तानों पर जो कब्जे हुए वो सपा की सरकार में हुए। अपराध चरम पर था, बाहुबल हावी था प्रदेश में। और आज अतीक अहमद कह लीजिए, मुख्तार अंसारी कह लीजिए, आज योगी का इतना खौफ है उन गुंडों में, या तो प्रदेश छोड़कर जा चुके हैं या फिर वो जेलों में हैं। कैसे आप सरकार बनाएंगे? सरकार इस बूते में बनेगी, जनता सब जानती है कि कहाँ था। जहाँ गलती थी जनता ने हटा दिया। ये जनता है, लोकतंत्र में जनता बिल्कुल सरकार बनाने के लिए प्रतिबद्ध है और सब जानती है कि 5 साल में पिछले जिसने गलती की उसको जनता हटा देती है। 2012 में मायावती जी ने की, रही होंगी गलतियां, हट गई। 2017 में हमसे हुई होंगी, इसलिए जनता ने हमें नकारा। लेकिन 2022 में भारतीय जनता पार्टी की सरकार नौजवानों के साथ जो खिलवाड़ कर रही है, एक पर्चा आप 5 साल में बता दीजिए, एक परीक्षा जो हुई हो जो बिना आउट हुए जिसका पर्चा रहा हो पूरे 5 साल में, कोई एक नौकरी उन्होंने दी हो किसी को। झूठे वादे कितने भी कर ले, जनता सब जान चुकी है 2022 में सिर्फ अखिलेश यादव और समाजवादी पार्टी की सरकार। आपकी पार्टी पर हमेशा से आरोप लगते रहे कि बाहुबलियों की पार्टी है, गुंडों की पार्टी है। अब ऐसे में फिर से बाहुबलियों पर आप लोग दांव खेल रहे हैं? कोई बाहुबली पे कहाँ दांव खेल रहे हैं बताइए? अखिलेश यादव जितनी साफ सुथरी छवि की राजनीति कर रहे हैं, कौन कर रहा है दूसरा बताइए? और किसके यहाँ बाहुबली नहीं है? आप देखिए अभी जो विज्ञापन जो जारी हुआ है, जो लिस्ट जारी हुई है, उसमें 22 विधायक भारतीय जनता पार्टी के, हमारे तो 5 हैं। तो बाहुबली की लिस्ट जो जिन्होंने चुनाव आयोग ने चुनाव लड़ने से रोक जिन पर लोगों को लगाई जा रही है। इस बार जो सपा अपने प्रत्याशी उतारेगी यूपी में, बाहुबलियों का रेशो कम रहेगा पहले के मुकाबले। बिल्कुल साफ सुथरी छवि के प्रत्याशी समाजवादी पार्टी बाहुबली उतारेगी, लेकिन कम रहेंगे। बाहुबली तो हर कहीं ना कहीं होते हैं, लेकिन वो बाहुबली जरूर रहते हैं, लेकिन भले ही कम उतरे, लेकिन सपा बाहुबलियों को उतारेगी जरूर। आगे रुख करते हैं जी। यूपी में विधानसभा का शंखनाद हो चुका है, योगी या गठबंधन? देखिए, जहाँ तक योगी जी का सवाल है, मैं सबसे पहले आपको बात बता दूं, उत्तर प्रदेश के अंदर 403 सीटें हैं। बहुत लंबा है, मगर हम अपने ज़्यादा लंबे ना ज़्यादा जिस क्षेत्र के निवासी हैं, यहाँ की समस्याओं को उठाते हैं। आपने बड़े भाई संदीप भाई से ये सवाल पूछा कि यहाँ के 4 प्रमुख काम बता दीजिए। वो नहीं बता पाएंगे क्योंकि उनके पास कोई काम नहीं है। काम हम बताएंगे। 2012 में समाजवादी पार्टी की सरकार बनी, इस क्षेत्र के लोगों ने कमाल अख्तर को विधायक बनाया। यहाँ के 4 नाम प्रमुख गिनाता हूँ, आप उसकी जाँच कर लीजिए। सबसे पहले हसनपुर में बीएसपी की सरकार के अंदर 2007 से लेकर 2012 तक अगर कोई मेहमान बाहर से आता था, दिनों रात का हफ्ता चलता था। 2012 में समाजवादी पार्टी की सरकार बनी, कमाल अख्तर कैबिनेट मंत्री बने। उन्होंने जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी यहाँ बिजली की समस्या थी, यहाँ
आप जाकर देखिए खानजादे वली के मज़ार पर उन्होंने नया बिजली घर तामीर कराया। हसनपुर की जनता की जो अंदर जमीनों के अंदर वकील बैठते थे, उस क्षेत्र के लिए नई तहसील को पैसे दिलवाने का काम, स्वीकृति दिलवाने का काम कमाल अख्तर साहब ने कहा। और आपसे एक बात और बताना चाहता हूँ, यहाँ से आप चंद कदम दूरी पर जाइए, गजरोला बस स्टैंड नवनिर्मित जो हमारी सरकार समाजवादी ने पैसा दिया, उसका फीता काटने का काम भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने किया। और एक बात और मैं आपसे बताता हूँ, इस क्षेत्र की सबसे बड़ी उपलब्धि जो आपको याद दिला दूं, इस क्षेत्र के अंदर जब 2012 में समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो कमाल साहब ने अपनी विधायक निधि से उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री उनसे अखिलेश यादव जी से पैसा स्वीकृत कराने के बाद डिग्री कॉलेज का निर्माण कराया। मगर कुछ लोगों के बदौलत आज तक इस क्षेत्र की गरीब पिछड़ी जनता शिक्षित न हो, उसमें भारतीय जनता पार्टी के विधायक ने 5 साल निर्माण कार्यों को होगा, 2 साल से कॉलेज निपटा पड़ा। अब उन लोगों से पैसा लेकर जो डिग्री कॉलेज चलाने वाले हैं, यहाँ के एक सरकारी डिग्री कॉलेज चालू नहीं होने दिया। विकास के मुद्दे की बात करते हैं। नगर पालिका परिषद का चुनाव होता है तो विकास के मुद्दे पर होता है, हसनपुर विधानसभा का चुनाव होता है तो वो विकास के मुद्दे पर होता है। जनप्रतिनिधि वादे करते हैं, इरादे करते हैं जनता से, अब वो कितने पूरे हो पाते हैं ये जनता बेहतर तरीके से जानती है। क्या हसनपुर नगर पालिका क्षेत्र में यहाँ के चेयरमैन कौन है? यहाँ के चेयरमैन बहुजन समाज पार्टी शदाब टाटा साहब हैं। शदाब टाटा साहब हैं या नीलम है? नीलम शदाब पति। चेयरमैन ही कौन कर रहा है वास्तव में, बताइए भाई। वास्तव में स्वास्थ्य प्रेरक शदाब टाटा हैं। बहुत कम मुद्दों पे ही देखा जाता है, ज़्यादातर तो चेयरमैन साहब शदाब टाटा आते हैं, और जो जायज़ कानूनी रूप से है वो नीलम शदाब टाटा हैं चेयरमैन। जो काम कर रहे हैं शदाब टाटा चेयरमैन का, वो सही कर रहे हैं क्या? हमारे हिसाब से सही गलत हम नहीं कर रहे हैं। यहाँ सड़कें कहाँ थी टूटी हुई? जब 2012 से 2017 तक समाजवादी पार्टी की सरकार थी तो ऐसे ये हमारे पूर्व चेयरमैन राकेश बंसल साहब हमारे पीछे खड़े हैं, उनसे पूछिए कितनी सड़कें इन्होंने पास करवाई हैं। और ऐसा मामला था कि ये बीजेपी के थे, मगर काम जो सीट पर होता है, मैं आपको बताऊं, देखिए जो सीट पर होता है, वो विधायक हो या सांसद हो या चेयरमैन हो, जो सीट पर होता है जनता के प्रति, हर किसी व्यक्ति के प्रति जवाबदेही उसी की बनती है। इनका कार्यकाल खत्म, इनसे जवाबदेही खत्म। आज सीट पर जो चेयरमैन है, सीट पर जो विधायक है, उसी की जवाबदेही जनता के प्रति बनती है, मीडिया के प्रति बनती है। वर्तमान में यहाँ से नीलम टाटा यहाँ से चेयरमैन है। क्षेत्र में विकास के दावे किए थे उन्होंने, मैनिफेस्टो जारी किया था, बिजली पानी जन सुविधाएं देंगे, क्या जनता को मिल रही है? वो तो आप बसपा वालों से पूछो ना, हमारा आपसे जानना चाहूंगा। रालोद से है, हम अपनी पार्टी के कार्य गिना सकते हैं। आप निवासी हैं यहाँ के, आप क्षेत्रीय वोटर हैं यहाँ के। क्या नगर पालिका परिषद की चेयरमैन जो दावे किए थे उन्होंने चुनाव से पहले, क्या वो दावे, वो जो वादे किए थे, क्या वो वादे पूरे हुए हैं? ये विकास हुआ है? ये चुनाव विधानसभा की आप 2022 की रणनीति बना रहे हैं या नगर पालिका का? विधानसभा चुनाव के बाद नगर निकाय का चुनाव भी होना है, वो बात की बात है। पहले तो आप 2022 देखनी है। जो आपसे मैं सवाल कर रहा हूँ, आप क्षेत्रीय हैं यहाँ के? नहीं जी क्षेत्रीय हैं। मैं बताता हूँ, मुझे बताइए, क्या उन्होंने जो वादे किए थे क्या वो पूरे हुए हैं? विकास हुआ है? जन सुविधाएं मिली हैं लोगों को? जी उनके हिसाब से बहुत बेहतर हुआ है। और अब भी आप देखिए, यहाँ रोड तो पहले ही बने हुए थे, अब भी काफी रोड बन गए हैं। मगर हमें मेन मसला विधानसभा का देखना है। यहाँ गांव देहात में आज भी ऐसी सड़कें हैं, योगी जी ये कहते हैं गड्ढा मुक्त सरकार। आप मेरे साथ खादर के क्षेत्रों में चलिए, वहाँ पे आपकी गाड़ी का पहिया निकालने के लिए क्रेन मंगवाई जाएगी। यह बताइए, भारतीय जनता पार्टी 350 का लक्ष्य लेकर के चल रही है, गठबंधन क्या बहुमत के आंकड़े को छू पाएगा? गठबंधन बहुमत के आंकड़े की बात मत करें आप। आपसे मैं कहता हूं कि हमारी गठबंधन की सरकार जो रालोद संयुक्त जितने भी हमारी पार्टी में शामिल है, समाजवादी पार्टी में गठबंधन के साथ ही हमारा लक्ष्य 400 है। 3 बैठने के लिए विपक्ष में बीजेपी को हम खुद दे रहे हैं अपनी तरफ से। चलिए, पूर्ण बहुमत की सरकार का दावा कर रहे हैं, गठबंधन सरकार बनाएगा। विकास की बात हुई थी, क्योंकि पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं। हमारे जो सवाल हमने इनसे पूछे थे वो बेहतर तरीके से यहाँ के भारतीय जनता पार्टी से जो पूर्व चेयरमैन रह चुके हैं उनसे बात करेंगे, वो शायद बेहतर तरीके से हमारे सवालों का जवाब दे सके। कालू साहब, एक बार फिर आपकी तरफ रुख किया है मैंने, चेयरमैन रह चुके हैं आप यहाँ से भारतीय जनता पार्टी से। वर्तमान में यहाँ से नीलम टाटा यहाँ से चेयरमैन हैं, जो उन्होंने विकास के वादे किए थे, बड़े बड़े वादे किए थे कि ये करेंगे वो करेंगे, बिजली पानी जन सुविधाएं देंगे, क्या वो वास्तव में ज़मीनी स्तर पर नगर पालिका हसनपुर नगर पालिका क्षेत्र का विकास हुआ है? देखिए, जहाँ तक बिजली पानी की बात, बिजली की बात है, ये ना तो मेरे अंडर में आता है ना नीलम सादाब के अंडर में आता है। अगर बिजली आएगी तो पानी मिलना चाहिए, बिजली आने पर अगर पानी नहीं मिल पाता है तो ये चेयरमैन की वाकई नाकामी है। लेकिन मौजूदा चेयरमैन जो हसनपुर में इस वक्त हैं, जो स्वच्छता प्रेरक हैं चेयरमैन साहब के पति, उन्हें आज तक अभी तक ये पता नहीं है हसनपुर के अंदर ट्यूबवेल कितने हैं। एक दिन मैं बाइट पे उनका भाषण सुन रहा था, इसका रिवोर होने के लिए लेबर आई थी तो बता रहे थे हसनपुर के अंदर 2 ट्यूबवेल हैं, तीसरा खराब पड़ा था, उसे चालू करा रहे हो। जबकि हसनपुर के अंदर 4 ट्यूबवेल हैं। 4 साल पूरे हो जाने के बाद उन्हें यही पता नहीं चलता हमारे यहाँ ट्यूबवेल कितने हैं। जहाँ तक
तो जहाँ तक विकास के वादे और विकास करने की बात है, जब उन्हें यही न पता कि हमारे यहाँ ट्यूबवेल कितने हैं, तो मैं नहीं समझता उन्होंने कितना विकास किया होगा। और जो किया होगा, ये मेन रोड जो आप देख रहे हैं कोतवाली के सामने वाली, अमरोहा रोड, ईदगाह रोड, ये बड़ी बड़ी जितनी सड़कें हैं सब मेरे कार्यकाल की बनी हुई हैं। चाहे वो रहरा रोड हो और चाहे वो ईदगाह वाली रोड हो और चाहे यहाँ से लेकर अम्बेडकर पार्क तक हो, अम्बेडकर पार्क से अमरोहा रोड तक, ये सारी सड़कें मेरे कार्यकाल की बनी हुई हैं। इसमें जो मुख्य सड़कों में गड्ढे हो गए हैं, अमरोहा रोड वाली सड़क पर जो गड्ढे हो गए हैं, मौजूदा चेयरमैन साहब ने उन गड्ढों तक भी भरवाने का भी जहमत नहीं उठाई है। मतलब गड्ढों की भरमार है यहाँ की सड़कों में? नहीं, कम से कम ये वाली सड़क अमरोहा रोड वाली जो सड़क है, इसमें कई जगह गड्ढे हैं। और मैंने एक बार वहाँ के सभासद से कहा भी था कि भाई ये जो सड़क है इसके ऊपर एक प्री मिक्सिंग का एक कोट पड़ जाए तो ये सड़क कम से कम 20 साल चलेगी, लेकिन कोई मतलब नहीं। अच्छा ये बताइए, संवैधानिक तौर पर यहाँ की चेयरमैन कौन है? नीलम शादाब है? नीलम शादाब या शादाब टाटा है? नीलम शादाब। अच्छा, जब नीलम शादाब चेयरमैन है तो पति कैसे काम करते हैं? देखिए, ये तो जो मौजूदा चेयरमैन हैं या उनके पति हैं जो जाके बैठ जाते हैं। जहाँ तक मेरे कार्यकाल की बात है, मैं अपने कार्यकाल की ये बात बता सकता हूँ। ये जितनी जनता यहाँ खड़ी, ये भी सब गवाह है और कई पत्रकार बंधु यहाँ खड़े हैं और साथ ही सभासद लोग खड़े हैं। मेरे कार्यकाल में मेरे परिवार का कोई भी हिस्सा, कोई भी भाई या भतीजा या और तो और मेरी औलाद, मेरा बेटा तक भी कभी किसी ने नगर पालिका में देखा नहीं होगा। अब जैसा देश वैसा भेष, इन लोगों ने पता ना चेयरमैन की कुर्सी को क्या समझ लिया और क्या उसको करके छोड़ेंगे। जिसका मन आता है वो जाकर उस कुर्सी पर बैठ जाता है। हमने अपने सूत्रों के हवाले से पता किया था इनके बारे में, बैकग्राउंड के बारे में, तो पता चला कि पूरा परिवार ही चेयरमैन बना हुआ है। मैंने बताया नहीं, मैंने आपको बताया कि चेयरमैन की कुर्सी पे परिवार का कोई भी सदस्य आके बैठ जाता है। मौजूदा चेयरमैन का पति भी और उसका देवर भी और छोटा देवर भी और बड़ा देवर भी, कोई जो आता है वो उसी कुर्सी पर बैठता है। चेयरमैन की कुर्सी की गरिमा को कतई समाप्त कर दिया गया है। चलिए, जैसा कि आपने देखा कि चेयरमैन की जो गरिमा में एक पोस्ट होती है, एक संवैधानिक पोस्ट होती है, उसकी गरिमा को पूरी तरह से शादाब टाटा के परिवार द्वारा खत्म किया जा रहा है। अभी एक साहब हमारे साथ हमारी बात का समर्थन कर रहे थे। जी, क्या जो नगर पालिका क्षेत्र में विकास के दावे किए गए थे, क्या नीलम शादाब के इस कार्यकाल से संतुष्ट हैं? कार्यकाल का और उनके उसका दोनों का डिफरेंस हो गया आपके सवाल में। जी जी, विकास का तो अलग प्रश्न हो गया और पालिका को चलाने की प्रथा और वो परंपरा, वो पालिका को चलाने की प्रथा पर मेरा प्रथम सवाल आपसे रहेगा कि संवैधानिक सीट पर जो निर्वाचित हुई हैं वो नीलम शादाब हुई हैं, लेकिन जो चेयरमैन करते हैं, जो एक पारिवारिक राजनीतिक जो उस पर दावा करता है कि मैं चेयरमैन हूँ, मैं पति हूँ, मैं देवर हूँ, मैं भैया हूँ, मैं भाभी हूँ, क्या कहेंगे इस बारे में? इसमें भी मैं उनके पति को कम और वोट देने वाली जनता को ज़्यादा दोषी मानता हूँ। उसमें हम और वोट देने वाले, मत का प्रयोग करने वाले लोग ज़्यादा दोषी हैं। ये देखना चाहिए कि सामने चुनाव जीतने के बाद कौन काम करेगा। और ये देश का क्या, जनपद का भी शायद दुर्भाग्य है कि जहाँ जहाँ महिला चेयरमैन हैं वहाँ अजीब बात है कि उनके पति स्वच्छता पेरे रखें। ये कौन सी पोस्ट है? जहाँ वो हैं उनकी पत्नियाँ स्वच्छता पेरे रखें, अजीब बात है। धनौरा में वो हैं तो उनकी पत्नी स्वच्छता पेरे रखें। गजरौड़ा में चेयरमैन महिला हैं तो उनके पति स्वच्छता पेरे रखें। ये स्वच्छता पेरे कौन सी पोस्ट है? हमें तो ये समझ में आज तक नहीं आई साहब। आप काम कीजिए, जनता के बीच जाइए, जरूरी थोड़ी है स्वच्छता पेड़ आप किसी और को बनाइए, अपने किसी कार्यकर्ता को बनाइए, किसी सभासद को बनाइए जो काम करे। ये बताइए, विधानसभा चुनाव के बाद नगर निकाय का चुनाव होना है, क्योंकि इनका भी कार्यकाल समाप्त हो रहा है, भाजपा का भी कार्यकाल समाप्त हो रहा है। ऐसे में क्या विकास कार्य हुए हैं अमरोहा हसनपुर नगर पालिका क्षेत्र में? हाँ, विकास कार्य तो हुए हैं, लेकिन वो इनके कार्यकाल में, हाँ, इनके कार्यकाल में भी हुए, इनके में भी हुए हैं, इसमें कोई शक नहीं। कोई 4 काम बताइए अगर हुए हों तो। विकास का तौर पर शहर का विकास क्या होगा? शहर का विकास तो सड़क से ही हो सकता है, बिजली इनके अंदर में नहीं आती। भाई एक काम जरूर हो गया है कि वो गृह कर के साथ इन्होंने जो मरुआ जल करता वो लागू कर दिया है। वो मैंने मांगा भी है RTI में, मैं उसके अलावा हाईकोर्ट भी चला गया हूँ लेकर के। जैसा कि आप जान रहे हैं कि नगर पालिका के जो चेयरमैन हैं, चेयरमैन की गरिमा पद एक पोस्ट होती है, संवैधानिक पोस्ट होती है, उस गरिमा को बनाए नहीं रखा जा रहा है यहाँ पर। और हसनपुर नगर पालिका क्षेत्र की जो जनता है उसके ऊपर टैक्स की भरमार यहाँ पर लगाई जा रही है, ऐसे आरोप यहाँ की आवाम लगा रही है। आगे रुख करेंगे, बहुत से लोग हैं, वक्त की किल्लत है मेरे पास, आधे घंटे का एपिसोड मुझे मिला है, आगे आपसे बात करेंगे। जी, यूपी में विधानसभा का चुनाव है, योगी या गठबंधन? गठबंधन है। गठबंधन क्यों? बेरोजगारी बहुत है। आगे आए आप, थोड़ा पीछे हो जाइए प्लीज, व्यवस्था बना रहे जी। बेरोजगारी बहुत है और जो वादे करे थे वो पूरे नहीं हुए। 15 लाख नहीं है, किसान परेशान है। 1 साल में किसान बॉर्डरों पर से उठा है, अभी उनकी मांगे जो मांगी थी वो भी मगालता दूरी है। हसनपुर की बात जो कर रहे हो आप चेयरमैन की, चेयरमैन तो काम करते हैं,
हमारी समाजवादी सरकार में कालू बंसल बीजेपी के चेयरमैन थे, समाजवादी ने फंड दिया, पूरा शहर चमक गया। तो चेयरमैन की बात कर रहे हैं आप। ये देखिए बहुत अच्छी बात इन्होंने कही है कि सपा की सरकार थी, बहुत अच्छी बात इन्होंने कही है, सपा की सरकार थी और चेयरमैन थे भाजपा के, विकास हुआ जी। अब हमारे जो विधायक हैं, जो मुद्दा आपने उठाया है, ये मुद्दा जो चल रहा है विधायक का, ये बताइए ना कितना विधायक करा है। हमारे बीजेपी के लोग खड़े हैं, बताएं हसनपुर के अंदर कौन सी सड़क बनाई विधायक निधि से, एक चीज बताएं, पूछिए आप इस बार ये बताइए नगर पालिका की बात लेके बैठ गए। यूपी में आप अपना अगला सीएम किसको देखना पसंद करेंगे? अखिलेश यादव है। अखिलेश यादव को देख सकते हैं आप। यूपी में अपना अगला सीएम जो है, मुख्यमंत्री जो है, वो अखिलेश को देखना पसंद करेंगे। आगे रुख करेंगे, बसपा के लोग अपनी कुछ बात कहना चाहते हैं जी। नगर पालिका की बता दूं, आज अब विधानसभा की बात कीजिए। नगर पालिका पर चर्चा बहुत हो चुकी है। नहीं, अब नगर पालिका से बोर हो चुके हैं लोग। नहीं, चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नहीं, विधानसभा की बात करते हैं। चलिए विधानसभा की बात करते हैं। चुनाव जल्द ही सर पर, जो चुनाव है इस वक्त विधानसभा के चुनाव हैं। अब क्योंकि यहाँ की जो बात हो रही है, क्योंकि जल्द ही चुनाव की घोषणा होने वाली है, आगे रुख करेंगे डिबेट को आगे बढ़ाते हुए कि अब यहाँ की जो जनता है, आपको बता दें कि बहुजन समाज पार्टी ने अपना यहाँ से प्रत्याशी घोषित कर दिया है और यहाँ से गठबंधन से जो प्रत्याशी हो सकते हैं वो कमाल अख्तर यहाँ से गठबंधन के प्रत्याशी हो सकते हैं, वही होंगे, क्योंकि उनके अलावा कोई और कैंडिडेट चुनाव मैदान में नहीं है, ना ही तैयारी कर रहा है। अगर भारतीय जनता की पार्टी की बात करें तो भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर दावेदारों की एक लंबी फहरिस्त है। वर्तमान में आपको बता दें कि यहाँ से महेंद्र खड़गवंशी जी यहाँ से विधायक हैं और हसनपुर विधानसभा में 3,63,677 मतदाता हैं, जो वर्तमान में जो हमें अमरोहा निर्वाचन विभाग से जो हमें मतदाताओं की लिस्ट मिली है सभी विधानसभाओं की, उसमें हसनपुर विधानसभा में 3,63,677 मतदाता हैं जो अपने नए विधायक का चयन करेंगे। मतदान के बाद अपना नया विधायक, अपना नया प्रतिनिधि चुनेंगे। अब लॉटरी किसकी खुलेगी, कौन विधायक यहाँ से बनेगा, ये तो यहाँ की जनता तय करेगी। आगे रुख करते हैं, बहुत साथी हमारे साथ मौजूद हैं जी। एक टोपी वाले साथी हमारे साथ मौजूद है। टोपी कभी कभी चुनाव में बड़ा मुद्दा बन जाती है। आइए आप आगे आए, आपसे बात करेंगे। आगे आए जी। यूपी में चुनावी समर है, चुनावी युद्ध शुरू होने वाला है, तैयार हैं इसके लिए? हाँ बिल्कुल तैयार हूँ। आपका सीएम किसको देखना पसंद करेंगे? सीएम तो सर सारे ही सीएम सही हैं, जो टाइम पे अगर काम सही करे असली सीएम तो वो है, समझे ना। पब्लिक परेशान हो तो वो कोई सीएम नहीं है, चाहे कोई भी हो, चाहे किसी पार्टी का भी हो। हम तो उसके साथ हैं जो हमारा विकास करे, नहीं किसी के साथ नहीं हम, समझे नहीं। बहन जी आई थी, उन्होंने बढ़िया काम करा, ऐसी बात नहीं। और अखिलेश साहब ने बढ़िया काम करा, योगी जी भी अच्छा काम कर रहे हैं। अच्छा काम तो वो है, कोई भी कर रहा है, चाहे जो वक्त पे काम आए। ये नहीं है मिली फलाना वो है और ढम का वो है, इसको वोट दो, इसको मत दो, इस जाति का उस जाति का। जात समझ जोड़ो, किसी को भी वोट से जोड़ो। मतलब आपके नजरिए में जो योगी जी का जो 5 साल का कार्यकाल पूरा होने वाला है, उससे संतुष्ट नजर आते हैं? जी जी। देखिए बहुत अच्छी बात इन्होंने कही है। सीएम कोई भी हो, जनता के हित की बात करने वाला हो, जनता का उत्थान करने वाला हो, जनता का शोषण करने वाला ना हो। और एक बात जो इन्होंने बहुत अच्छी कही है कि अगर हम अपना जनप्रतिनिधि चुनते हैं, अगर हम सीएम चुनते हैं, तो वो विकास के मुद्दों को लेकर के चुने, ना कि जात पात के मुद्दों पर हम अपना प्रतिनिधि चुने। आगे बात करेंगे हमारे साथ और युवाओं से मैं बात करूंगा। युवा यहाँ से आगे आए, थोड़ा सा युवाओं का जमाना है, युवाओं का दौर है, उनसे बात करेंगे। उनके नजरिए से उनका सीएम आपके पास भी लौटेंगे, बसपा के लोग उतावले आपके पास भी लौटेंगे। मैं दूंगा आपको टाइम जी। थोड़ा व्यवस्था बनाए रखें प्लीज जी। यूपी में चुनावी माहौल है, क्या मानते हैं किसकी टक्कर है, कौन सीएम बन सकता है, क्या माहौल क्या है यूपी में? देखिए कोई टक्कर में नहीं है, सिर्फ अखिलेश जी आ रहे हैं 2022 में। अखिलेश जी आ रहे हैं, क्यों आ रहे हैं अखिलेश जी? अखिलेश जी ने जो पिछली सरकार रही ऐसा विकास कराया कि किसी ने नहीं कराया जब से देश आजाद हुआ है। ये बताइए, जब अखिलेश जी ने विकास कराया, जनता का उत्थान करा, रोजगार दिए, सब कुछ दिया, तो सरकार क्यों नहीं आई? अरे वो बस पब्लिक का मूड था, गलती हो गई पब्लिक से गलती हो गई, सरकार से गलती नहीं हुई? सरकार से नहीं हुई कोई गलती, सरकार से कोई गलती नहीं हुई, जनता से गलती हुई। आगे बात करेंगे, युवा हमारे साथ हैं जी। यूपी में चुनावी माहौल है, कहाँ के रहने वाले हैं आप, ये बताइए? हसनपुर के रहने वाले। ये बताइए, यहाँ से विधायक हैं महेंद्र खड़गवंशी जी, कैसा काम कर रहे हैं? ये सबसे पहले तो ये मैं बोलना चाहता हूँ कि बात कर रहे थे अभी चेयरमैन साहब खड़े थे भाजपा के, वो बात कर रहे थे कि चेयरमैन की, तो अभी पीछे अवार्ड दिए गए हैं उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा,
उसमें हसनपुर को। उसकी बात छोड़िए, बहुत बहस हो गई। चुनाव चल रहा है। नहीं, चुनाव चल रहा है। जो सवाल आपसे क्या गया है, देखिए मेरे पास वक्त की कमी है, मैं इसीलिए वक्त की कमी है मेरे पास। आधे घंटे का समय मुझे मिला हुआ है, आधे घंटे का मुझे समय मिला है। जी रखें बात। जी उत्तर प्रदेश सरकार द्वारा हसनपुर नगर पालिका को सबसे उभरती हुई नगर पालिका का अवार्ड मिला है। गजोला को टॉप पर मिला है। उत्तर प्रदेश में एक नगर पालिका को नहीं मिला है, अनेकों को मिला है। वर्तमान चलिए बात करते हैं, आगे बात करते हैं। आप बताएं कहाँ के रहने वाले हैं? जी मैं यहाँ के क्षेत्र ग्राम पिपलोती कला का रहने वाला हूँ। हसनपुर विधानसभा के हैं। अच्छा, क्या नाम है आपका? मेरा नाम सुभाष कुमार है। सुभाष कुमार जी, यूपी में चुनावी युद्ध शुरू होने वाला है, कमर कस लिए इसमें सहभागिता सुनिश्चित करना। बिल्कुल कमर कसी हुई है। ये बताइए, सीएम पहली पसंद आपका कौन होगा? देखिए पहली पसंद की बात करें तो हमने तो जहाँ तक भी हम बहुजन समाजवादी पार्टी के साथ हैं, और ये जो सरकार चल रही है ये तो पूरी तरह से भ्रष्ट है। इसके गिनाने वाला होना चाहिए, लगभग 100 बात ऐसी गिना देगा जो बुरी है। जैसे कि अभी हमारे यहाँ के जो विधायक जी है महेंद्र सिंह खड़गवंशी, अगर उनके पास कोई पार्टी चली जाए, दोनों लड़ाई किसी भी तरह की लड़ाई हो, चाहे वो मैडेबंदी हो या जमीन से संबंधित हो, उनका यहाँ तक सुना कर दोनों पार्टी से पैसे ले लेते हैं कि हाँ मैं तेरी सुनूंगा, दूसरी पार्टी वाला जाएगा उससे भी कह लेते हैं। देखिए आरोप तो आप किसी पर कुछ भी लगा सकते हैं। आपके पास कोई प्रूफ है, एविडेंस है? क्योंकि हमारा जो देश है, हमारे देश की जो न्यायिक प्रणाली है, पुलिस प्रणाली है, वो सबूत के ऊपर काम करती है। हम भी जर्नलिस्ट हैं, हम कहीं भी किसी के खिलाफ खबर निकालते हैं या कोई बिना एविडेंस के हम लोग नहीं निकालते। आपके पास कोई एविडेंस है इस चीज का? एविडेंस? डू यू हैव एनी एविडेंस? डू यू हैव एनी एविडेंस अगेंस्ट हिम? नो सर, बट जनता एविडेंस है इसकी। जनता के पास मुझे आप एविडेंस लाइए, मैं अभी कार्रवाई कराऊंगा। नहीं सर, ये ऐसा जनता है। आरोप मत लगाइए किसी के ऊपर। अगर आपके पास कोई फुल एविडेंस हो तो बात कीजिए। अच्छा ये बताइए, हसनपुर विधानसभा के आप हैं, यह बताइए कि यहाँ पर जो चुनाव के वक्त क्या मुद्दे रहने वाले हैं आप लोगों के जब आप मतदान करें? जी चुनाव की बात करें तो हम तो विपक्ष सरकार जो इस टाइम सरकार चल रही है योगी आदित्यनाथ जी की, इसमें जो हमारे विधायक जी हैं महेंद्र सिंह खड़गवंशी, तो हम तो अपने क्षेत्र की बात उनके लिए करेंगे। कोई भी कार्य ऐसा नहीं है जो उन्होंने किया हो। यहाँ तक जितनी उन्होंने प्रॉपर्टी यहाँ खरीदी है ना, अगर चलिए आरोप लगाए जा रहे हैं कि हसनपुर विधानसभा क्षेत्र में विकास कार्य नहीं हुआ, ऐसा आरोप है। वो तो खैर आगे जनता तय करेगी अगर महेंद्र खड़गवंशी को यहाँ से पुनः टिकट होता है। जी क्या नाम है आपका? मेरा नाम सोहित कुमार। सोहित कुमार जी, कहाँ के रहने वाले हैं? हसनपुर का रहने वाले हैं। यूपी में चुनावी माहौल है, सीएम पहली पसंद कौन है? सीएम बहन कुमारी मायावती फिर सिंह गुज्जर। फिर सिंह गुर्जर जी। ये मीडिया दोगली है नहीं, इन्होंने मीडिया का साथ भाजपा को ही दिया है। अच्छा, हमारा कोई काम नहीं किया है ना। अच्छा, किसने काम नहीं किया आपका? जिसकी भी सरकार चल रही है इस टाइम। अच्छा जी, इन्होंने फार्म भरवाए हैं, जो भी फार्म भरवाए हैं। थोड़ा व्यवस्था बनाए रखिए जी, पीछे हो जाइए, थोड़ा व्यवस्था बनाए रखिए, सब लोग दिख रहे हैं। जो भी फार्म बनवाए हैं, सब फार्मों के पैसे लेकर बैठ गया। इनने किसी बच्चे के हमारी बिरादर में या किसी में भी नौकरी नहीं लगवाई है आज तक भी। बहुत बढ़िया। हम पढ़ लिख के ऐसे हो रहे हैं, बिल्कुल घास खुदा। क्यों हो रहा था? क्यों हो रहा है आपसे पूछ रहा हूँ मैं। आप मीडिया वाले हो, तुमने जो दुलब्बी बात करी, अभी बात करने एजुकेशन क्या है आपकी? व्हाट्स योर क्वालिफिकेशन? आपकी मैं एजुकेशन तो क्या कुछ है? नहीं कर रहा इस टाइम, फिलहाल मैं घसखुदा हूँ। आप मुझे ये बताइए, जो हमारे देश की संवैधानिक न्यायिक प्रणाली है, कोई भी एग्जाम होता है उसके लिए एक एज निर्धारित होती है, एक शैक्षिक योग्यता निर्धारित होती है। जब तक आप पढ़ेंगे नहीं, जब तक आप उस शैक्षिक योग्यता को पूरा नहीं करेंगे तो आपको नौकरी कैसे मिल जाएगी? ठीक है ना? और देखिए सुनिए, हमारा जो जॉब सेक्टर है, प्राइवेट सेक्टर में आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन अगर सरकारी नौकरी की अगर बात करेंगे तो एक चपरासी की नौकरी के लिए भी एक शैक्षिक योग्यता निर्धारित की गई है। अब ऐसे में जब हम लोग पढ़ेंगे ही नहीं तो इसमें सरकार क्या करेगी? जो लोग शिक्षित होते हैं, जो लोग योग्य होते हैं, वो चाहे एससी समाज में हो चाहे मुस्लिम समाज में हो, वो लोग आईएएस भी हैं, आईपीएस भी हैं, हमारा देश चला रहे हैं, सरकारें चला रहे हैं वो लोग। तो ऐसे में यह आरोप लगाना कि नौकरी नहीं मिल रही है, तो वो मैं कहीं ना कहीं एक आरोप ही इसको कहूंगा। बहरहाल जी, बेरोजगार की परिभाषा ये होती है कि बेरोजगार उत्पन्न नहीं हो पा रहे हैं। बहुत सारी समस्याओं कहने का तात्पर्य ये है कि उत्तर प्रदेश में पब्लिक शिक्षित नहीं है। मेरा कहने का ये मतलब नहीं है। मैंने उनका जवाब दिया कि नौकरियां नहीं मिल रही है, इसीलिए मैंने उनसे पूछा कि उनकी योग्यता क्या है, शैक्षिक योग्यता क्या है। प्रयागराज में जाके देख लो, लखनऊ में जाके देख लो, दिल्ली जाके देख लो,
दिल्ली में SSC-GD के लिए धरना चल रहा, ठीक है। 2018 के लिए वैकेंसी अभी तक क्लियर नहीं है, मेडिकल हो गया। अच्छा ये बताइए, इन सब चीजों के लिए आप किसको दोषी मानते हैं? किसे? गवर्नमेंट को दोषी मानेंगे, सरकार को दोषी मानेंगे। क्या दोष है सरकार का? उत्तर प्रदेश दरोगा की भर्ती हुई है, उसमें भर्ती होने के बाद प्रयागराज में जो है बच्चे धरना दे रहे हैं, 5 रिट दायर हो चुकी हैं उसमें। उसका कारण यह है कि भर्ती में जो है धांधली हुई है। गवर्नमेंट कुछ भी जवाब देने को तैयार नहीं है उसमें। गवर्नमेंट को जवाब देना चाहिए, ना देना चाहिए। NSCIT कंपनी ने पेपर कराया। जो सरकार भाजपा द्वारा जो वैकेंसियां निकाली गई हैं उनमें धांधली के आरोप ये युवा लगा रहे हैं, क्योंकि जो भी वैकेंसी आती है कहीं ना कहीं पर्चा लीक हो जाता है, या वो कोर्ट में अटक जाती है, या फिर जो वैकेंसी जो अभ्यर्थी होते हैं वो अपनी नौकरी के लिए संघर्ष करते दिखे गए हैं, कहीं आंदोलन करते हैं तो उन पर लाठी भी खाते हैं, पिटते भी हैं। जी आप कुछ कहना चाह रहे हैं? हालांकि हम इन पिछले 2 वर्षों में एक बीमारी का शिकार रहे हैं। हमारा देश में ये एक बहुत ही ज़्यादा दुखदायी समय रहा है, लेकिन सरकार की नीयत पर हमें पूरा, इस वर्तमान सरकार में केंद्र हो चाहे राज्य सरकार हो, इन दोनों की नीयत पे हमें शक है। क्योंकि सरकारी सेक्टर को 65 साल लगे पूर्ववर्ती सरकारों को बनाने में। 65 सालों में उन्होंने विभागों का, प्रशासन का निर्माण किया, उसमें अपनी पूरी एनर्जी लगाई, अपने पूरे राजकोष को उन विभागों को बनाने में लगाया, पूरी एनर्जी लगाई। लेकिन इस सरकार ने 7 वर्षों में उन्हें खत्म करने का काम किया। चलिए अब धीरे-धीरे सरकार के मुद्दे पर बहुत वक्त कमी है, वक्त की कमी है मेरे पास। ये जानना चाहूंगा, क्षेत्रीय मुद्दे की बात करते हैं, हसनपुर विधानसभा क्षेत्र की बात करते हैं। सबसे पहले सर मैं एक चीज कहना चाहूंगा, इस दुनिया के सबसे मेन मुद्दे स्वास्थ्य, रोजगार और शिक्षा। रोजगार की बात करें तो रोजगार 0 है, शिक्षा की बात करें तो यहाँ पे स्कॉलरशिप इस सरकार ने घटा दी है, और अगर बात की जाए बजट की तो शिक्षा का बजट इस सरकार ने ना के बराबर कर दिया। रोजगार शिक्षा का बजट जो है लो कर दिया गया है। वक्त की कमी थी मेरे पास। मेरा नेता मेरी सरकार कार्यक्रम का मैं यहीं पर इस डिबेट को मैं खत्म करना चाहूंगा, क्योंकि वक्त की किल्लत है। खबरों का सिलसिला लगातार जारी रहेगा। मैं हूं आशिकीन कुरैशी, फिर मिलूंगा आपके साथ नई विधानसभा के साथ, नए लोगों के साथ, नई जनता के साथ, नई आवाम के साथ। हम दिखाएंगे वही जो होगा सही। देखते रहिए JPN 7 न्यूज़।